हेलो बच्चों, पूजा किड्स एजुकेशन में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम सीखेंगे फॉर्म एनिमल्स नेम इंग्लिश और हिंदी में। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्यारे बच्चों, ये है काऊ। इसे हिंदी में गाय कहते हैं। काऊ यानी गाय। गाय दूध देती है जिससे हम ताकतवर बनते हैं। प्यारे बच्चों, ये है बफेलो। इसे हिंदी में भैंस कहते हैं। बफेलो यानी भैंस। भैंस अधिक मात्रा में दूध देती है। ये देखो बच्चों, ये है गोट। इसे हिंदी में बकरी कहते हैं। गोट यानी बकरी। बकरी दूध देती है और शांत रहता है। प्यारे बच्चों, ये है स्पैरो। इसे हिंदी में गोरैया कहते हैं। स्पैरो यानी गोरैया। गोरैया छोटे कीड़े खाकर पर्यावरण को संतुलन रखती है। ये देखो बच्चों, ये है हॉर्स। इसे हिंदी में घोड़ा कहते हैं। हॉर्स यानी घोड़ा। घोड़ा गाड़ी खींचने की काम आती है। ये देखो बच्चों, ये है डोंकी। इसे हिंदी में गधा कहते हैं। डोंकी यानी गधा। गधा बोझ ढोने में उपयोग होता है। प्यारे बच्चों, ये है ऑक्स। इसे हिंदी में बैल कहते हैं। ऑक्स यानी बैल। बैल खेतों के काम करने में मदद करता है। प्यारे बच्चों, ये है पिग। इसे हिंदी में सुअर कहते हैं। पिग यानी सुअर। सुअर मांस उत्पादन करने के लिए पाला जाता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है डॉग। इसे हिंदी में कुत्ता कहते हैं। डॉग यानी कुत्ता। कुत्ता घर को रखवाली करता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है कैट। इसे हिंदी में बिल्ली कहते हैं। कैट यानी बिल्ली। बिल्ली चूहों को पकड़कर अनाज की रक्षा करती है। ये देखो बच्चों, ये है कॉक। इसे हिंदी में मुर्गा कहते हैं। कॉक यानी मुर्गा। मुर्गा सुबह सुबह बांग देकर सबको उठाता है। प्यारे बच्चों, ये है हैन। इसे हिंदी में मुर्गी कहते हैं। हैन यानी मुर्गी। मुर्गी आंगन में कीड़े चुनकर खाती है। ये देखो बच्चों, ये है डक। इसे हिंदी में बतख कहते हैं। डक यानी बतख। बतख अंडे और मांस देता है। प्यारे बच्चों, ये क्या है? यस, ये है पिजन। इसे हिंदी में कबूतर कहते हैं। पिजन यानी कबूतर। कबूतर जो पक्षी है आमतौर पर खुला रहता है। प्यारे बच्चों, ये है ऑस्ट्रिच। इसे हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग एक बड़ा पक्षी है जो फार्म में पाला जाता है। प्यारे बच्चों, ये है शिप। इसे हिंदी में भेड़ कहते हैं। शिप यानी भेड़। शिप से ऊन और मांस प्राप्त होता है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है रैबिट। इसे हिंदी में खरगोश कहते हैं। रैबिट यानी खरगोश। खरगोश घास खाता है और छोटा जानवर है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है कैमल। इसे हिंदी में ऊंट कहते हैं। कैमल यानी ऊंट। ऊंट रेगिस्तान में रहता है। ये देखो बच्चों, ये है याक। इसे हिंदी में याक कहते हैं। याक यानी याक। याक ठंडी जगहों में रहता है और पहाड़ी पर रहता है। ये देखो बच्चों, ये है गॉस। इसे हिंदी में हंस कहते हैं। गॉस यानी हंस। हंस पानी में मछलियाँ खाता है। बच्चों, आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। बाय बाय।